नमस्कार प्रिय दर्शक बंधु मु हूँ एनडी सेना आपण मानक स्वागत जनाऊँ एक नुआ भिडियो कि समय आगु मु देखुली न्यूज रे कि नेपाल रे काली राति रे भूमिकंप होता बहुत जोर सोर भूमिकंप आउ झटका बहुत जोर लगी पाखापाखि 128 जन लोक आहत होती कौन मरी जाती। तो किछि दिन आगु आप स्क्रीन रे देखु ये पॉपअप मेसेज आपण पाखक भी जाइथिबो। आउ ए पॉपअप मेसेज रे यह लिखाई जे कौन सी दुर्विपाक ये कौन जो इमरजेंसी जहाँ भी हम आपण मानक अलर्ट करा आगु इमरजेंसी माने भूमिकंप बात्या फात्या जहाँ सब हम से सब बेले आम मानक जन बोली बोधे से काम करना ए जाए। आउ वर्षा फर्षा हेले भाई जापर कौटी वर्षा होची कौन आसुची कला हाँ मेघ आसुची बादल आसुची आ भूमिकंप क्या देखिपर ना जापर ये भूमिकंप हो जाए। आउ एबे मु जाउची माछ धरिया पाई मो सांगर आउ जणे अछि आमे जाउछु सेठी ओइ रह तो आकु पचारि मिसे से कथा जानि कि नहीं रह बे तू जानिछु ना को नेपाल रे भूमिकंप होइछि बोली ना। ए देखो गाँ पिला आम हूँ साधारण लोक गाँ गहली रोजुवा लोक मैंने किसी जानी पारती ना किसी लोक ये तो मो सांगटा आबे जाऊँ माछ धरिया आउ नई को जाऊँ आउ देखू आज कौ सिस्टम रे आमे माछ धरबू आउ चलतु डायरेक्ट नई पहुँचला पर ही देखू आउ वीडियो देखंतु आगु को। तो देखंतु फ्रेंड्स आमे एबे पहुँच जाइछु नई को आउ नई रे पुल होइছে भाया आउ माछ धरिया पाई आसचु आउ आम आगु भी आसी सारिकी धरी सारे आउ देखंतु एठी माछ से माने धरी सारी एटा हूँ गेंथी जाल किछि भाया जाल आउ माछ देखंतु देखि पारुथिबे केते खाली करांडी माछ पड़ी देखंतु केमती लागी माने जेमती गछरे फल होइथिबो सेही भलिया हे जाइछि। आउ ए साइड रे सब कथावार्ता टिके होउचंती मो कथा हुए तो सुनी पाउ नथिबे आउ देखंतु लागिचंती केही भलिया आए पड़ी गले दे करूछो ना आउ देखंतु सांग माने एही भलिया ही हुए सब भेजला भेजला लोक थिया माने एही भलिया कहि कथावार्ता सब चले आउ से सब माइंड करंतु नाही वीडियो कला आउ देखंतु माछो आउ एटा तो से माने धरी सारिचंती आउ एबे प्रैक्टिकल देखेबी आउ केमती केमती सब धरंती ए गेंथी जाल रे आउ एटा देखंतु नई एटा होउची सेही भलिया हेची आउ सब कोरांडी माछ ए भीतर आसीबे खाली टाणीबो एकड़ सेकड़ धरिकी टाणीबो पूरा ए भलिया आउ माछ पड़िबे ए भलिया पड़ी जंती पाखापाखि किलो अधिका हेबे गोटा थर रे ही देखंतु एई भलिया किछि करूछु आम कथा तो सुनी पार नथिबे काहे कि ना एठी पानी पानी सह होउची आ कैमरामैन भी केही नांती तो एई भलिया जुगाड़ कर देइछु आ एटा को एबे टाणीबु ए मुंडरू से मुंड करी भाई बहुत जोर वर्षा है माछ धर धरू
ଆଉ ଉଦା ହେଇଗଲା ମୋ ପୁରା ମୋବାଇଲ ବି। ଆଉ ଏବେ ଦେଖାଉଛି କେତେ ମାଛ ପଡ଼ିଛନ୍ତି। ଏବେ ଏବେ କମ୍ ମାଛ ପଡ଼ିଛନ୍ତି କାହିଁକି ନା ଆଗରେ ଧରି ସାରିଛନ୍ତି ଆଉ ଅଳ୍ପ ଦିଟା ଥିଲେ ଏତିକି ଲାଗିଛନ୍ତି। ଠିକ୍ କେଉଁଟା ଲାଗିଲେ ଆଉ ସେତେବେଳୁ ମାଛ ଧରି ଧରି ଏବେ ସଞ୍ଜ ହେଇଗଲାଣି। ଗାଧେଇ ପାଧିକି ଆମେ ସବୁ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲୁଣି। ଆଉ ମାଛ ଏତିକି ଧରିଛୁ। ଏବେ ଭାଗ ବଣ୍ଟା କରିକି ଘର ପଳେଇବୁ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏତିକି ମାଛ ଆଣିଛୁ। ଆଉ ଏଇ ଜୋରରେ କେତେ ଅଛନ୍ତି। ଏ ହେଉଛି କଙ୍କଡ଼ା। ଆଉ ଏଠି ଦିଟା କଙ୍କଡ଼ା। ଏଇଟା ହେଉଛି କାଳିଆ କଙ୍କଡ଼ା। ଆଉ ଏଇଗୁଡ଼ା ତ ବଛା ସରିଯାଇଛନ୍ତି। କାମ କର ଆହୁରି ଟାଇମ୍ ଦେଖୁଛୁ ନା। ଟାଇମ୍ ତୋ ପାଇଁ ଅଲଗା ଆଡ଼ୁ ଆସୁଛୁ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଏତିକି ମାଛ ଏଠି ଲାଗିଛନ୍ତି। ଅଲଗାରେ ଏଇଗୁଡ଼ା ସବୁ ଝିମ୍ବିରି ଜାଲରେ ପଡ଼ିଛନ୍। ଏଇଗୁଡ଼ାକ ସେଇ ଗେନ୍ଥି ଜାଲରେ ଆମେ ସେମି ଭଳିଆ ଧରିଥିଲୁ। ଆଉ ଏଇଗୁଡ଼ାକ ଅଲଗା ଧରା ହେଇଥିଲେ। ଏଇଗୁଡ଼ା ତ ସଫା ହେଇନାହାନ୍ତି। ସଫା କରିଦେବୁ। ଏଇଟା ତ ଶେଉଳ ଛୁଆଟା ନା। ଶେଉଳ ଛୁଆଟା। ଏବେ ରାତି ହେଇଗଲାଣି। ଚିନି ବି ହଉନି ଦେଖନ୍ତୁ। ଆମେ ଦିନରେ ଯାଇଥିଲୁ ଏବେ ରାତି ହେଇଗଲାଣି। ଆଉ ଏବେ ଚାଲିଛି ଭାଗ ବଣ୍ଟା ଚାଲିଛି। ଆଉ ଇଏ ମୋ ଫାଡ଼ୁ ଦୋସ୍ତ ତାର ଭାଗ କରୁଛି କେମିତି ଦେଖିଦେବା ଟିକେ। ଫାଡ଼ୁ କେଉଁଠୁ ଛୁଆ ଆଉ ଏବେ ହେଇଗଲାଣି ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଭାଗ ଉଠେଇବା। ଜରି କାହିଁ ତମର 1 2 3 5 ହେ ଫାଟି ଯାଇଛି ତୋର କୋଣରେ ଫାଟି ଯାଇଛି ତାର। ଭରାଲ ତାପରେ ହଇରାଣ ଆଜି ହଁ ତୁ ସବୁ କରିବୁ। ତ ଇଏ କହୁଛି ଭୋକରେ ତାର ପେଟ ଜରିଲାଣି। ହେଇ ଧରିବ ଯେ ରାଜୁ মাজুটিকার আসে হচ্ছে 50 টাকা উতলা নিয়ে 50 টাকা কাকে 30 টাকা 15 টাকা দে নিয়া টেসাগো ধরুছুন হড়াম লাগি। ତ ଏବେ ଆମର ମାଛ ହେଇଗଲାଣି। ଏବେ ଯାଇକି ସିଧା ରାନ୍ଧିବୁ କରେଇରେ। ଜରି ନାହିଁ ବେଗରେ ପୁରେଇ ଦଉନୁ।